हेलो दोस्तों, आप लोगों का स्वागत है। ये मेरी पल्सर 125 है, जिसमें मैं आपको दिखा रहा हूँ कि मेरी बाइक की चेन जो है वो बार-बार टाइट करवाने के बावजूद भी बार-बार ढीली हो जाती थी और इसमें से बहुत ज़्यादा आवाज़ खड़-खड़ की आने लग रही थी। तो मैंने देखा और बहुत सारी वीडियो भी देखी थी जिसमें मुझे कोई सॉल्यूशन नहीं मिला। फिर मैंने ओनर मैनुअल देखी जिसमें मुझे बताया गया था कि ये जो हमारे एडजस्टर होते हैं, जिससे टायर की चेन जो अलाइनमेंट होती है वो मैच होती है। ये मेरे बिगड़े हुए थे, ये जो है ये मेरे बिगड़े हुए थे। फिर मैंने यहाँ से नाप के चेक करा था। जो लोकल मैकेनिक होते हैं वो इनको क्या है कि लोकल मैकेनिक इनको बहुत ज़्यादा एक तरफ से टाइट कर देते हैं और दूसरी तरफ से टाइट करते ही नहीं है, जिसकी वजह से हमारी बाइक में आवाज़ आ रही थी, बहुत ज़्यादा आवाज़ आ रही थी। और मैंने देखा तो चैन की इतनी ज़्यादा आवाज़ आ रही थी कि बस बहुत। अब मेरी बाइक मैंने जब दोबारा मैकेनिक के पास गया तो मैंने उनसे ये अपने अलाइनमेंट ठीक करवाई और अब मेरी बाइक में बिल्कुल भी आवाज़ नहीं है और ये मेरी बाइक अब बहुत स्मूथ चल रही है। देखो, आप सुन सकते हैं। और ये मैंने बहुत ज़्यादा रिसर्च करने के बाद मालूम करा था कि जब ये अलाइनमेंट जब बिगड़ा हुआ होता है तो इसमें क्या है, जब चेन स्पीड में होती है या मंदी चल रही होती है तो चेन जो है वो यूँ करके हिलती है, तो वो कवर से टकराती है और उसकी वजह से ही बहुत गंदी साउंड की आवाज़ आती है। अगर आपको ये ठीक करना है तो कृपया अपना एक बार इसको ज़रूर चेक करें। थैंक यू। ऐसी ही बाइक की जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर करें और मुझे बताएं अगर आपको और भी कोई दिक्कत आ रही है तो कमेंट ज़रूर करें। मैं उसका समाधान ज़रूर ढूँढ के आप लोगों को बताऊँगा।